हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नॉलेज हब। जुखाम का घरेलू इलाज। नंबर 1, लहसुन। लहसुन सर्दी जुखाम से लड़ने में काफ़ी मददगार होता है। सर्दी जुखाम के संक्रमण को लहसुन तेजी से दूर करता है। लहसुन में एलिशिन नामक एक रसायन होता है जो एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल होता है। लहसुन की 5 कलियों को घी में भूनकर खाएं। ऐसा 1-2 बार करने से जुखाम में काफ़ी आराम मिलता है। नंबर 2, काली मिर्च। आधा चम्मच काली मिर्च के चूर्ण और 1 चम्मच मिश्री को मिलाकर 1 कप गर्म दूध के साथ दिन में 3 बार पीने से आराम मिलता है। नंबर 3, जीरा। पानी में जीरा और कुछ लौंग डालकर इसे उबालें और इसकी भाप लें। इससे आपकी बंद नाक खुल जाएगी और जुकाम से राहत मिलेगी। और ध्यान रहे, स्टीम लेने के बाद थोड़ी देर अपना सिर और छाती चादर से ढांक लें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। नंबर 4, हल्दी। सर्दी जुखाम और खांसी से बचाव के लिए हल्दी बहुत ही अच्छा उपाय है। यह बंद नाक और गले की खराश की समस्या को भी दूर करता है। सर्दी जुकाम होने पर 2 चम्मच हल्दी पाउडर को 1 गिलास गर्म दूध में मिलाकर सेवन करने से काफ़ी फायदा होता है। इससे बंद नाक और गले की खराश दूर होगी। सीने में होने वाली जलन से भी यह बचाता है। नंबर 5, खजूर। सर्दी जुखाम में खजूर का सेवन काफ़ी लाभदायक होता है। खजूर में गर्मी होती है जो सर्दी को काफ़ी हद तक कम कर देता है। इसलिए खजूर को रोज़ 1 गिलास दूध में उबालकर सेवन करना चाहिए। नंबर 6, अदरक। अदरक को महाऔषधि कहा जाता है। इसमें विटामिन, प्रोटीन आदि मौजूद होते हैं। ताज़ा अदरक को बिल्कुल बारीक कर लें और उसमें 1 कप गर्म दूध मिलाएं। उसे कुछ देर तक उबलने के बाद पिएं। सर्दी जुकाम से राहत पाने में यह काफ़ी मददगार होता है। अदरक की चाय पीने से भी जुखाम में काफ़ी फ़ायदा होता है। ओके फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।